9 वोल्ट 1 एम्पियर। दो 220 वोल्ट। इसको लगाते हैं लोड पे। विदाउट लोड 9.4 वोल्ट। लोड पे देते हैं 9 वोल्ट 1 एम्पियर। ये है सीसी मोड। हम इसको एक बार करके सीवी मोड भी देख लेते हैं। सीवी मोड हमारा 9 वोल्ट का है। ठीक है, लोड पिकअप थोड़ा सा ज़्यादा होता है, इस वजह से 9 वोल्ट पे 1.5 एम्पियर तक जा रहा है। सीवी मोड पे, सीसी मोड 9 वोल्ट 1 एम्पियर। एसी पावर फैक्टर है। इसकी पीसीबी होती है 9 वोल्ट 1 एम्पियर। 10 पीस का पैनल है, कटिंग है ये। 5 ऊपर है 5 नीचे।